भाई ये मेरा जो टाटा हिटाची है ना भाई, इस मशीन से इतना गंदा आवाज़ आ रहा है रिंग गियर से, और मशीन को सिर्फ 1.5 साल हो रहा है। मतलब जनवरी 2024 में उतरा था, हम लोग खुद उतारे थे मशीन को 19 जनवरी को, और ये 2025 चल रहा है, मतलब 5वां महीना चल रहा है, तो 1 साल 5 महीना हो रहा है। इस मशीन से इतना गंदा आवाज़ आ रहा है रिंग गियर से, अभी हम आप लोगों को सुना के दिखाते हैं, और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि किस चीज़ का आवाज़ है। इसलिए मशीन में चलते हैं, सुनाते हैं भी। इतना गंदा आवाज़ आ रहा है ना, ये टाटा वालों को क्या हो गया यार। देखिए मशीन स्टार्ट कर दिए हैं। ज़रा आप लोग सीनियर ऑपरेटर ज़रा कमेंट करके बताइएगा कि क्या चीज़ का आवाज़ है। देखिए अभी मोबाइल हम नीचे ले जा रहे हैं और आप लोगों को सुनाते हैं। तो आप लोगों ने सुना, अभी तो ये कम कर रहा था, जैसे कभी कभी कम करता है और कभी कभी इतना कस कस के आवाज़ करता है ना, खट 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 करता है। हमें तो जहाँ तक लगता है इसका कोई दांता वाता फूट गया है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि क्या प्रॉब्लम हो सकता है।